इंसान को खुराक की वजह से, पानी की वजह से, हवा की वजह से जो भी प्रॉब्लम आ रहे हैं वो प्रॉब्लम कौन से है, ऐसा एक प्रॉब्लम हमने नवसारी में देखा है। नवसारी जो गुजरात का एक सिटी है, नवसारी में नेटसप की प्रोडक्ट से हमने कुछ ऐसा रिजल्ट पाया है। इसको जो प्रॉब्लम था 30 साल से ज़्यादा साल हो गया। क्या नाम है आपका? जयश्रीबेन। जयश्रीबेन, आपका पूरा पता क्या है? टाटा हॉल, एनीज अपार्टमेंट 302 टाटा हॉल। और बताइए आपका प्रॉब्लम क्या था? श्वास, सर्दी, खांसी, प्रेशर भी था, खेच भी आ गई, अभी खींच भी आ गई थी। श्वास का तो ये श्वास का प्रॉब्लम था, मतलब ये कितने साल से था? ये तो वो 30 साल ऊपर से, 30 साल से ऊपर समय हो गया। और उसके लिए कुछ दवाइयाँ ली थी आपने? क्या बहुत सारी दवाई ली थी। कौन सी दवाई ली थी, मतलब कौन सी हॉस्पिटल गए थे? आरसी धोराजिया। आरसी धोराजिया। क्या करवाए थे ट्रीटमेंट में? दवाइयाँ दी थी, वो खींच की ट्रीटमेंट थी। खींच की ट्रीटमेंट थी। उसके बाद फिर वो उनसे फर्क नहीं पड़ा तो फिर ये दूसरे डॉक्टर थे, डॉक्टर हरेश भाई परीख। अच्छा, उनके भी खींच की ट्रीटमेंट चलाई थी, लेकिन उसमें अभी कुछ फर्क नहीं हुआ। तो उसके बाद फिर तीसरे डॉक्टर थे मनोज भाई सत्यवानी, उनको भी दिखाया था। अच्छा, ये तीनों डॉक्टरों को जो न्यूरो सर्जन, फिजिशियन सर्जन है, उनको दिखाया था खींच के लिए। 3 जगह पे ट्रीटमेंट करवाया था आपने? हाँ। फिर भी वो जो खींच था उसमें कोई फर्क नहीं था? नहीं था। और दूसरा प्रॉब्लम जो था श्वास का, सर्दी खांसी का, तो इसके लिए कुछ ट्रीटमेंट करवाई थी क्या? इसके लिए डॉक्टर अतुल भाई नायक थे, श्वास का, वो भी एमडी डॉक्टर है? हाँ जी। अच्छा, उनका भी ट्रीटमेंट करवाया था, लेकिन उनसे भी कुछ फर्क नहीं आया। नाक का ऑपरेशन भी करवाया था। वो ऑपरेशन आपने कितने साल पहले करवाया था? 30 साल, उसका भी 30 साल हो गए। 30 साल हो गया। तो ऑपरेशन करवाने के बाद अच्छा हुआ था क्या? कुछ नहीं हुआ। नहीं। तो उसके बाद आपकी ट्रीटमेंट क्या क्या चल रही थी वो डॉक्टर की? श्वास का ये पंप है। पंप है। हाँ। वो दिन में कितनी बार लेना पड़ता था? 2 बार। दिन में 2 बार। और चलने फिरने में कैसा था? अरे चलने फिरने में तो बहुत तकलीफ थी। तकलीफ अभी भी होती? हाँ, वो थोड़ा भी नहीं चल सकते थे। चलता तो श्वास बहुत श्वास था। बहुत श्वास। प्रेशर भी 80, 90, 180, 190। 180, 190। और उसके लिए कुछ दवाइयाँ चल रही थी क्या? हाँ, वो भी चल रही एक दिन में कितनी गोली थी। ले रही थी? एक गोली। और जो सर्दी खांसी के लिए, श्वास के लिए? वो तो बहुत सारी गोली ली, दिन में 5-6। दिन में 5 से 5 से ले रही थी। उसके बाद ये सब दवाइयाँ लेने के बाद आपको ठीक तो नहीं हुआ ना? नहीं हुआ। तो आपको ठीक हुआ है किससे? नेचरामोर प्लस। नेचरामोर, नेचरामोर प्लस वो दिन में कितनी बार ले रही थी? 2 बार। और कितनी चम्मच? 2-2। दोनों टाइम 2-2 चम्मच। कितने डिब्बे लिए थे आपने? 4। उसके बाद क्या लिया था? उसके बाद ये लिया नेचरामोर स्ट्रॉबेरी। उसके डिब्बे कितने लिए इसके थे? 10। दिन में कितनी बार? वही 2-2 चम्मच। 2-2 चम्मच 2 बार। और ये पाउडर, हाँ, चॉकलेट पाउडर। ये रात को एक बार। रात को एक बार। मतलब ये चॉकलेट पाउडर क्यों लेना पड़ा था? वो मगज, दिमाग की तकलीफ थी। अच्छा, तो ये सब लेने के, पाउडर लेने के बाद मतलब फर्क कैसा है आपका? अभी तो ठीक है एकदम। ठीक है। वो जो दवाइयाँ थी आपकी जो चालू वो थी पूरी बंद है। पूरी बंद है। और अब प्रेशर के लिए क्या लिया था आपने? ये गोली कितना महीना ली थी? 8-9 महीने हो गए। 8-9 महीना। अभी ये गोली लेने के बाद आपका प्रेशर कैसा है? अभी तो नॉर्मल है। तो प्रेशर की दवाइयाँ कुछ चालू है क्या? नहीं, दवाइयाँ बंद हो गई है। और जो खांसी था, वो भी अच्छा है। श्वास का प्रॉब्लम था, अभी चलने फिरने में कैसा लग रहा है? वो चलने फिरने में ठीक है अभी तो। सब ठीक है। और दवाइयाँ चालू है या बंद है? नहीं, दवाई तो बंद है पूरी। सब दवाइयाँ बंद है और सब प्रॉब्लम सॉल्व है? यही चालू है। यही चालू है। नेटसप की प्रोडक्ट चालू है, बाकी सब दवाइयाँ बंद है और प्रॉब्लम पूरा सॉल्व हो गया है। ठीक है। ये दवाइयाँ मतलब आपको मिली है किसके पास से? पिंकी बहन के पास से। ये है पिंकी बहन ने ये दवाई आपको सजेस्ट की थी, तब डायरेक्ट ले ली थी क्या? मैंने किसी को नहीं पूछा, मैंने तो इसको बोला कि मेरे को ये दवाई लेनी है। क्या बात है, इतनी तकलीफ सहन कर रही थी तो दवाई डायरेक्ट चालू कर दी थी। अभी ये दवाई ऐसे मतलब ये इसको भी घर पे नहीं बोला कि मेरे को लेना, मैं तो इसको क्या आगे कि मेरे को दवाई लेनी है, डायरेक्ट ले ली थी। अभी 35 साल पुराना प्रॉब्लम आपका था, जो श्वास का, खांसी का, सब ठीक हो गया है। तो जो लोग आपको देख रहे होंगे उसको आप मैसेज क्या देना चाहती है? वो सब ले तो अच्छा, मेरे तो बहुत अच्छा है। आपको अच्छा है इसलिए सब लोग ले, ऐसा आपका संदेश है। ठीक है। तो आपने जो इंटरव्यू दिया है उसके बारे में धन्यवाद आपका।